हेलो एवरीवन। आज हम आंवले की चटनी बनाने जा रहे हैं। हम पहले आंवले को धुल के उसको उबाल कर लेंगे। उबालने के बाद उसके बीज निकाल लेंगे। बीज निकालने के बाद धनिया, मिर्चा, लहसुन, ये सारी ही चीज़ें हम चटनी में डालेंगे छोटे छोटे बारीक काट के। और फिर आंवला हमने ग्राइंडर में डाल दिया है, साथ में मिर्ची, अदरक, लहसुन, धनिया की पत्ती सब डाल के इसमें नमक डाल देंगे और सब साथ में ग्राइंड कर लेंगे। अगर आपको ग्राइंड करने में कोई दिक्कत आती है तो इसमें थोड़ा सा आंवले का बॉयल किया हुआ पानी डालेंगे और फिर इसका स्मूथ पेस्ट बनाकर हम इसको मूंगफली के साथ, दाल चावल के साथ और भी जिस चीज़ के साथ खाना चाहें खा लेंगे।